एक घर में चूहों का आतंक था। बिल्ली ने उन्हें पकड़ने की योजना बनाई। उसने खुद को बीमार दिखाने के लिए जमीन पर लेटकर आंखें बंद कर ली। एक चूहे ने देखा और सोचा बिल्ली मर गई है, अब हम सुरक्षित हैं। वह करीब आया और बाकी चूहों को बुला लाया। लेकिन जैसे ही चूहे पास आए, बिल्ली ने छलांग लगाई और एक को पकड़ लिया। बाकी चूहे भाग गए। शिक्षा: दुश्मन पर कभी जल्दी भरोसा मत करो। चूहों ने अपनी गलती से सबक सीखा और सावधानी बरतने का निर्णय लिया। अब वे हमेशा एक दूसरे की सुरक्षा के लिए सतर्क रहते थे।